नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम एक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करेंगे और इसे हमने अमेज़न से मंगाया है। और ये पैकेट को जो हम देख पा रहे हैं तो ये सभी तरफ से सील पैक्ड है। कोई भी टेम्परिंग वाला कोई इशू मुझे नहीं दिख रहा है इसमें। और इस बॉक्स में हमने 2 प्रोडक्ट मंगाए हैं, यानी कि एक लैपटॉप है एचपी का लैपटॉप और एक एचपी का ही वायर्ड कीबोर्ड है। तो देखते हैं किस तरह से इन्होंने पैकिंग की है और किस तरह से ये प्रोडक्ट आए हैं। तो इसको हम ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए इसको ही यहाँ से हम कट कर लेते हैं। देखते हैं कहाँ से ओपन होगा ये। तो देखिए, ये तो आया है लैपटॉप एचपी का और इसी में ही ये आया है कीबोर्ड और ये इसका बिल है। तो कीबोर्ड इसके साथ फ्री नहीं आया है, ये हमने अलग से परचेस किया है क्योंकि सेलर एक ही हैं, तो इन्होंने एक साथ ही इसको मर्ज करके भेज दिया है। और जब इस कीबोर्ड की बात कर रहे हैं तो इसका जो कोड है 150 वायर्ड कीबोर्ड है और इसका जो एमआरपी है वो है 1299। नवंबर 22 का ये मैन्युफैक्चरिंग है इसकी। और इसको भी ठीक से टेपिंग किया हुआ है। इसको कट करके देख लेते हैं, ओपन करके देखते हैं। इन दोनों प्रोडक्ट का जो परचेज लिंक है या अमेजन का जो लिंक है ये मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। ये कीबोर्ड और ये कुछ मैनुअल। तो कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी क्योंकि एचपी ब्रांड है तो अच्छी है, नो डाउट, किसी भी तरह की मुझे कोई समस्या नहीं लग रही है। और इसमें है लैपटॉप, इसको भी ओपन कर लेते हैं। इसका जो मॉडल है ये सब कुछ डिटेल मैं आपको उसमें लिंक में दे दूंगा, उसको आप देख सकते हैं। जुलाई 22 की इसकी मैन्युफैक्चरिंग है, सॉरी जून 22 की इसकी मैन्युफैक्चरिंग है। और इसको भी ओपन करते हैं हम यहाँ से। तो ये इसका पावर केबल है, ये इसका अडेप्टर हो गया। अडेप्टर, पावर केबल और ये है इसका प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन और ये लैपटॉप। इसको भी ओपन करते हैं यहाँ से। i3 प्रोसेसर इसमें, इसको हम ऑन करके देख लेते हैं। शायद इसमें बैटरी पूरी चार्ज नहीं है, इस वजह से शायद ये ऑन नहीं हो रहा है। इसको प्लग इन करके देखते हैं।
बैटरी चार्जिंग तो डिस्प्ले हो रही है, हम देख पा रहे हैं। तो इसको ऑन करके देखते हैं फिर से। मुझे लगता है बैटरी को शायद हमें निकाल कर लगाना होगा शायद, और बैटरी निकालने का, चेंज करने का तो कोई ऑप्शन इसमें दिख नहीं रहा मुझे। यस, यहाँ पर ये बूटिंग तो इसकी स्टार्ट हुई है। यस, इसमें हम देख पा रहे हैं डिस्प्ले आना शुरू हो गया है। तो ये इसका प्रोसेसिंग के लिए कुछ स्टेप्स आएंगे, तो होपफुली सब ये चल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।